खांसी व ज़ुकाम, सांस की सेहत के लिए बेहतरीन सिरप लॉन्च करते हैं ज़ुल्फ़िकार फार्मेसी। ये सिरप हमने आम तौर पे मिडिल क्लास लोगों के लिए रेडी किया है, किफ़ायती रेट पे, यानी वाजिब दाम में, वाजिब रेट, क्वालिटी बेस्ड, ताकि पूरे वर्ल्ड के तमाम इंसान इसको यूज़ कर सकें, इस्तेमाल कर सकें। क्योंकि ये सांस लेने में सहूलियत पैदा करता है और खांसी नज़ला ज़ुकाम को भी ठीक करता है। बच्चे तो दीवाने हैं इसके, बेइंतहा पसंद करते हैं। वैसे ये 2 in 1 है, इसको लेडीज से भी यूज़ करती हैं, जेंट्स भी इस्तेमाल करते हैं, बूढ़े बच्चे जवान सभी इसको ले सकते हैं और सहूलियत है इसको यूज़ करने में। रेट वाजिब है, मुनासिब है, दाम भी कम है और रिज़ल्ट भी अच्छा है। ज़ुल्फ़िकार फार्मेसी लॉन्च करते हैं बेहतरीन सिरप। जनाब, खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए तो फ़ायदा देता ही है, सांस के लिए भी फ़ायदा करता है और यहाँ तक के सांस लेने में सहूलियत तो होती ही है। जड़ से खांसी को मिटा देता है, गले के बैक्टीरिया, जरासीम, वायरस को ख़त्म कर देता है, तहस नहस कर देता है। ये प्योर आयुर्वेदिक नेचुरल जड़ी बूटी से हम रेडी करते हैं जनाब। क्या क्या वैरायटी हमने इसमें ऐड करके रेडी किया है वो पूरी लिस्ट दे दी गई है टोटल, और पूरा सिस्टम यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तमाम लाइसेंस हैं, इसको कोई भी यूज़ कर सकता है। और जब फेफड़े बेहतर होते हैं, सांस लेने में सहूलियत होती है, अच्छा रिजल्ट है, मार्केट में डिमांड है। ये हम पूरे इंडिया की ही ओनली डिमांड पूरी नहीं कर पाते, ये अक्सर हमारे पास शॉर्ट रहता है, क्योंकि डॉक्टर लोग हमसे ले जाकर बेचते हैं। इसके अलावा पूरे हिंदुस्तान में होलसेल सप्लाई है, हर केमिस्ट में मिल जाएगा आपको। जिनसे हम इसके डब्बे छपवाते हैं वही अरबों खरबों पति बन गए हैं जनाब। बेहतरीन सिरप खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए ज़ुल्फ़िकार फार्मेसी लॉन्च करते हैं। द किंग ऑफ आयुर्वेदिक वर्ल्ड, आयुर्वेदिक की दुनिया के बेताज बादशाह हकीम ज़ुल्फ़िकार है नाम हमारा। इससे सांस लेने में बेनिफिट तो होता ही है, खांसी नज़ला ज़ुकाम को फ़ायदा पहुंचाता है। और एक अंदर की बात बता दें, जेंट्स लोगों के लिए ये हो जाता है जनाब, डेढ़ साल। ओके।